नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज हम आपको बताएंगे खांसी भगाने का रामबाण, सूखी खांसी भगाने का रामबाण इलाज। खांसी एक ऐसी समस्या है जो किसी को कभी भी और कहीं भी हो सकती है। मौसम में जरा सा बदलाव हमारे शरीर में सबसे पहले असर करता है। सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ लेती हैं। सर्दी होने से हमारी नाक कान गला सभी बंद हो जाता है और हमें सांस में कठिनाई होती है। कई बार सर्दी तो ठीक हो जाती है लेकिन खांसी पीछा नहीं छोड़ती और ये खांसी बिना कफ के सूखी खांसी होती है। और सूखी खांसी होने के कई कारण होते हैं, जैसे कि वायरल इन्फेक्शन, फ्लू, सर्दी, स्मोकिंग, धूल मिट्टी के संपर्क में ज़्यादा आना या किसी बड़ी बीमारी का होना, टीबी, अस्थमा, फेफड़ों में कैंसर। इन सभी के कारण हमें सूखी खांसी होने लगती है। खांसी लगातार होने से हमारे सीने में दर्द, सर में दर्द, कहीं पर भी दर्द होने लग जाता है। खांसी की वजह से हम ना तो अच्छे से खा पी पाते हैं, ना ही किसी पार्टी मीटिंग में जाने में हमें शर्मिंदगी महसूस होती है। लगातार आती खांसी हमें सब लोगों की नज़र में आने लग जाती है और कभी कभी तो खांसी की आवाज़ इतनी भयंकर होती है जैसे कोई कुत्ता खांस रहा हो। और आज हम आपको बताते हैं सिर्फ 10 रुपये में कैसे अपनी सूखी खांसी को दूर किया जाए। उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए लाल इलायची। देखिए, बड़े लाल इलायची होती है, इसका दाना बड़ा होता है, कुछ कालेपन पे होती है, कुछ लाल रंग पे, लेकिन इसे लाल इलायची कहा जाता है। इसे हम सबसे पहले गैस पे ले जाकर गैस पर भून लेंगे। भूनने के बाद हम उसके बीजों को कूट लेंगे। इसका कवर हम हटा देंगे और इसके बीजों को कूट लेंगे। उसके बाद इस कुटी हुई लाल इलायची को इसमें सूखी मतलब दूध से मलाई निकाल लेंगे। अपने घर में दूध सभी के घर में होता है, मलाई निकाल लेंगे। मलाई में ये इलायची मिलाएंगे हम और इलायची मिलाने के बाद उसको हम खा लेंगे। इसको हमें खा लेना है इतनी सी मात्रा में, या इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं खांसी की अगर ज़्यादा होती है तो। और एक शर्त है, रात को सोते समय इसको ज़रूर लेंगे और इसे लेने के बाद पानी नहीं पिया जाएगा। और दोस्तों, इसी के साथ आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।